सुदन सीएनजी एक्सेंट गाड़ी है। ये हमारा यूट्यूब देख के आया है। इनकी गाड़ी ना 7.5 साल से गाड़ी में दिक्कत है। 1 महीना इनका गाड़ी अच्छा चला था, उसके बाद गाड़ी पिकअप तोड़ देता था। बहुत जगह दिखाए, इनका काम हुआ नहीं। हमने चेक किया, टोटल बॉडी जाम है। टोटल बॉडी ये क्लीन करते थे, प्लग करते थे तो भी नहीं होता था। हमने अभी इसका एडवांसर देखा तो काम ही नहीं कर रहा था इनका। एडवांसर मार दिया, आप देख सकते हो पूरा एडवांसर मारा है हमने, पूरा वायरिंग टू वायरिंग एकदम प्रॉपर। और ये एडवांसर डाला है हमने कोबरा। इसका अब सेट करने के बाद बताएंगे गाड़ी का काम कैसा हुआ है। हम तो सुदन सीएनजी 2017 की गाड़ी है एक्सेंट। ये गाड़ी में सर बताएंगे क्या क्या प्रॉब्लम था और हमने क्या क्या काम किया। भैया नमस्कार। नमस्कार जी सर। आप मुझे बताओ आपकी गाड़ी में फॉल्ट क्या था। फॉल्ट मतलब गाड़ी ऐसा झटके लेके चलता था। हाँ। ट्रैफिक में भी ऐसा आता था कि ऐसा लगता था गाड़ी छोड़ के ही भाग जाओ। पिकअप नहीं लेती थी, पिकअप पूरी तरह से नहीं और लेता था। सेकंड वगैरह पे नहीं उठती थी ना, जैसे उठती थी बराबर बराबर। और आपको ये कितने टाइम से प्रॉब्लम आ रहा है? ये मैं गाड़ी लिया ना Hyundai का, हाँ तब से 1 महीना खाली अच्छा चला गाड़ी। हाँ उसके बाद जो प्रॉब्लम उसका हो गया, हाँ। तो वो प्रॉब्लम अभी तक सॉल्व नहीं हुआ था अभी तक आप हाँ। कितने गैरेज में घुमा के आए हो? अरे मैं 50 गैरेज घूम के आया, कहीं पर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ इसका। अच्छा, और आप एक्सेंट होंडा के शोरूम में भी गए थे सर्विस सेंटर उनका में? जो भिवंडी का है ना, हाँ। वो तो पूरा थर्ड क्लास है भाई। उधर तो कोई जाओ ही मत। आपने उधर भी दिखाया? उधर भी दिखाया मैं। और आपको काम, आप जब भी जाते थे काम होता नहीं था? 10-5 दिन चलती थी? हाँ, थोड़ा दिन चलता था, वो भी ऐसा भरोसेमंद नहीं काम होता था। हाँ। वो उधर तुरंत काम होने के बाद भी चलाता था ना। हाँ। तो थोड़ा बहुत मुझे ऐसा डाउट आता था कि काम तो प्रॉपर हुआ ही नहीं। अच्छा, थोड़ा ऐसा। आपको मेरा किसने बताया? मैंने तो ऑनलाइन ही देख लिया यूट्यूब पे। अच्छा, यूट्यूब से देखा था? हाँ, सुदन सीएनजी, ये थाने में है। ऐसा मैंने देखा, मैप देख डाल के आया मैं। और आपको मेरा किसी ने बताया भी, रेफरेंस हाँ, भी दिया? ये एक एक्सेंट वाला भी मिल गया। हाँ। तो उसको भी मैं बोला, तो उन्होंने बता दिया ये इंसान के पास चले जाओ, उनको थोड़ा एक्सपीरियंस भी अच्छा है। हाँ जी। और वो आपको नाराज नहीं करेंगे। और आपने जो भरोसे पे सोच किया तो वैसा काम हुआ? काम तो हो गया। मैं तो देखिए 100 का 100 तो नहीं बता सकता हूँ। हाँ। लेकिन 95% तो काम हो गया मेरा। हो गया ना 95%? आपका जो प्रॉब्लम था, आपका 95% काम पूरा क्लियर हो गया, सवाल हो गया। हाँ जी। ये भरोसेमंद काम हो गया आपका। हाँ जी। देखिए, और मैं ये उम्मीद से आया था कि मेरा काम हो। हाँ जी। लेकिन आपका वीडियो देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये काम मेरा पूरा कर पाएंगे। हाँ जी। अभी आपने अच्छा खासा, हमने 2-3 किलोमीटर गाड़ी का ट्रायल मारा? एकदम ट्रायल मारा। कुछ दिक्कत आया आपको? दिक्कत कुछ भी नहीं आ रहा। आपका गाड़ी टोटल कितना चला है? मैं यहाँ से देख पा रहा हूँ 3,65,000 किलोमीटर। हाँ। तो जो आपका जो 5% का काम है, हाँ। अभी आपने हेड का काम भी नहीं हाँ, कराया, बराबर बराबर, कुछ भी काम नहीं कराया, मगर जो आपका जर्किंग वगैरह आ रहा था पूरा सॉल्व हो गया ना? पूरा सॉल्व हो गया। हाँ जी। देखिए, गाड़ी का उम्र हो गया, उस हिसाब से ऐसा तो नहीं है कि वो पूरा नया नए जैसा चलेगा, थोड़ा बहुत इधर उधर, लेकिन काम तो हो गया। काम हो गया। अभी हाँ। आप देखो सेकंड पे चला रहे हो गाइस, आप देख सकते हैं। ये देखिए, सेकंड गियर में स्पीड ब्रेकर आया। ये देखिए, सेकंड पे सर ने उठाई गाड़ी, ये देखिए, देख सकते हैं आरपीएम, कोई लैगिंग वगैरह जरा भी नहीं, कुछ भी नहीं है, कुछ बराबर। और आपको एक बार हम दिखाएंगे, ये गाड़ी सीएनजी पे, ये गाड़ी सीएनजी पे है, ये देखिए, देख सकते हैं गाड़ी गैस पे है। तो ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। और भैया जो आपने भरोसा सोचा था वैसा ही करके मिला? अरे एकदम वैसा करके मिला। आपके यहाँ के जो लोग हैं वो भी अच्छा कोऑपरेट करते हैं, आप भी अच्छा कोऑपरेट करते हैं। और देखिए, किसी का हालत देख के भी थोड़ा कम ज्यादा भी हो जाता है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने बोल दिया कि इतना खर्चा होएगा और इतना ही देना पड़ेगा आपको वैसा भी नहीं हुआ। वो पूरा समझ लेते हैं, इंसान का हालत परिस्थिति समझ लेते हैं और काम करते थे उस हिसाब से। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। गाइस आप देख सकते हैं ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। आपको अगर आइंदा से कुछ काम करना है तो यहीं पर ही आइए, काम अच्छी तरह से होगा। कैसा है, पैसा जाता है हमारा, लेकिन काम अच्छी तरह से नहीं होता है। हाँ जी, मगर जो आपने यहाँ सोचा था सुदन सीएनजी में, आपको हुआ ना? हुआ। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। हम लोग ऐसे ही मैं तो पूरा संतुष्ट हूँ, ये काम से बहुत संतुष्ट हूँ। और Hyundai का एक्सेंट आपको नवी मुंबई कोई भी ऐसा करने वाला मिलेगा ही नहीं, क्योंकि आप बहुत जगह दिखा के, बहुत जगह दिखाया मैं। मेरा 7.5 साल का एक्सपीरियंस है ये गाड़ी को, 7.5 अभी 8 साल होने को आया। अभी तक इतना नया जो चल रहा था ना,
हाँ उस जी। हिसाब से ही चल रहा है। थोड़ा सा भी जो जैसा आप बोल रहे हैं इंजन का थोड़ा काम वगैरह करना पड़ेगा, हाँ। वो काम करेंगे तो वो भी एकदम परफेक्ट हो जाएगा। मगर जो आपका जो जर्किंग वगैरह आ रहा था वो पूरा जीरो हो गया। पूरा पूरा जीरो हो गया, पूरा बराबर ना zero। सर? ये देखिए अभी सीएनजी पे चला रहा हूँ सर। सेकंड चला रहे हो, चढ़ान वगैरह है, कोई नहीं, दिक्कत नहीं आ नहीं, कुछ रही। नहीं। गाइस ऐसे ही काम करते, कोई भी गाड़ी लेके आओ मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। और ऐसा नहीं है बोलूंगा कुछ करूंगा कुछ और, जो है सर के सामने सामने काम किया, सामने सामने पूरी वायरिंग लाइन टू लाइन लिया, बराबर ना सर? बराबर है, बराबर। पूरा वायरिंग एकदम जैसे वायरिंग आता वैसे ही किया। इनका टोटल बॉडी थोड़ा जाम था वो भी क्लीन कर दिया और एकदम गाड़ी अभी ओके हो गई है। ऐसा ही हम काम करते हैं। सूदन सीएनजी करके हमारा वर्कशॉप है थाने में। हम मुझे लाइक करें, फॉलो करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करें अपने छोटा भाई समझ के। थैंक यू सो मच।